अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। अगर हमें कफ़ हो जाती है यानी कि खांसी हो जाती है और 10 दिन तक कंटिन्यू चलती है तो हमें कितनी तकलीफ़ देती है, तो इसका है मेरे पास नेचुरल सॉल्यूशन। तो चलिए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए ले ली थी मैंने 1 अदद ऑरेंज। अब ऑरेंज को हम इस तरह से कट कर लेंगे, यानी कि इसके ऊपर वाला हिस्सा इस 2 स्लाइस में हम स्लाइसेस की तरह काट के और इसको साइड पे रखेंगे। और क्या करेंगे, उसके अंदर एक होल बना के इसका जो अंदर वाला पल्प है वो हम निकाल लेंगे। पूरा पल्प नहीं निकालना, बस होल बनाना है। और सामने से अगर बीज नज़र आते हैं तो वो भी आप लोग निकाल लीजिएगा। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे मसाले। मसाले कौन से ऐड करेंगे वो भी देख लीजिए, रेसिपी बना रहे। 2 से 3 चुटकी हल्दी, 2 से 3 चुटकी नमक, 2 से 3 चुटकी काली मिर्च और 2 से 3 चुटकी जो ज़ीरा जो है पिसा हुआ वो। और उसको हम रखेंगे गैस पे और इसको पकाएंगे तब तक जब तक इसका पानी अंदर वाला ये उबलने लग जाए। ये देखिए इस तरह से गर्म बिल्कुल हो जाएगा और उबलने लग जाएगा, पानी ऊपर आ जाएगा। उसके बाद हम इसको ऑरेंज को चूल्हे से उतार के ठंडा करके उसके अंदर थोड़ी सी हनी ऐड करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको एंजॉय करेंगे। दिन में 2 से 3 बार ये पिएँ, एंजॉय करें। और इतना मज़ेदार पानी है, खांसी तो दूर हो जाएगी, लेकिन ये वैसे भी आप बना के पी लोगे। ये इतना मज़ेदार खट्टा मीठा पानी बनता है, नमक वाला भी चटपटा सा, खट्टा मीठा और तीखा सा पानी। तो ये एंजॉय करें और मुझे दुआओं में याद करें। ये सबको पसंद आने